अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। और शुरू करते हैं बिना किसी बकचोद। A ver, los pibes si te ayudan con esto, ¿qué dice? La mata se mueve, se mueve, se mueve, se mueve, se mueve, se mueve. साकिब ये क्या कर रहा है? यार चला आगे से हट जाओ यार।
गिरा खत्म होता वो बच गया। झटके देगा देखो झटके चेक दोबारा ओके कर ओके करो ये व्लॉग पे डालेगा तुझे व्लॉग डालूंगा ना आज रात को एडिट करूंगा सुबह तक हो जाएगा। अपनी बनाई वीडियो हमारी बोन फायर आई हुआ डांस हो रहा है पूजरे हो रहे हैं वो अभी आज आज का हमारा फंक्शन बड़ा ही लेवल का था हमने बहुत एंजॉय किया अब हम अपने स्टूडेंट्स से पूछते हैं पहले यार और सर आपसे पूछेंगे पहले मैं एंड में आऊंगा भाईजान आओ यार बहुत ही अच्छा फंक्शन हुआ। बस यही कहोगे आप अब ये क्या बताएगा हमारा जी भाई आज का फंक्शन बहुत ही अच्छा था। देखिए हमने इतना एंजॉय किया हमारे गले भी बैठ गए और आज बहुत मजा आया। मेरा ख्याल और सर दिशान ने भी हमारे साथ बहुत अच्छा ताउन किया और मैं कुछ नहीं कहना चाहता, बस बहुत ही अच्छा। और बाजवा कहेगा आप जो भी कहेगा अभी मजा आएगा ना भिड़ो जी हमारा फंक्शन आज बहुत अच्छा हुआ, बहुत एंजॉय किया हमने सब दोस्तों। अब ये छोकी वाला बताएगा हमें फंक्शन कैसा था। छोकी वाला यार फंक्शन वो जड़ा कुछ है बड़ा चंगा होया ठीक है ना। चला जा भोसड़ी के थोड़ा सानू नींद आ रही है, कर जाइए चल अब घर जाके सो जा फिर पी ले। आप हमें बताएंगे राणा साहब, राणा जियाउल्लाह इधर आओ आजो राणा साहब हुक्म करो। कुछ नहीं कहना चाहूंगा, फंक्शन बहुत अच्छा था, हमें बहुत एंजॉय किया। राणा साहब आपकी आंखें क्यों बंद हो रही हैं? आंखों में यार ये लग रही है लाइट लग रही है। आप तालाब बताएगा तालाब। सब लोगों ने 2-2 रुपए में अपनी गैरत बेच दी, अब ये सारे 2 टके के बेगैरत हैं। आयो फंक्शन बहुत अच्छा हुआ, निशान साहब की मेहरबानी है, हमें गुलकार भी दिया है निशान रोकरे और उसके साथ थे अदनान, मलिक, और हमारे साथ धोखा, मेरे साथ बहुत बुरा धोखा हुआ। कैसे भाई? दूसरे नहीं थे साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। परफॉर्म किया, हमें गाना सुनाया अल्लाहाबाद के ऊपर, ब्राइट फ्यूचर के ऊपर, गलियों के ऊपर, मोहल्लों के ऊपर, ये घूमता रहता है इसलिए सारा कुछ किया। चलो तो आज का व्लॉग यहीं पे खत्म करते हैं, मेरी भी आवाज बैठ गई है। चलो आपको अगले व्लॉग में मिलेंगे।